लेती है, बहुत जल्दी बन जाती है। तब तक काढ़ा के लिए भी मैं पानी बॉयल होने रख देती हूँ एक तरफ, जिससे जल्दी हो जाएगा। ये देखिए काढ़ा के लिए मैं पानी रख रही हूँ। इसके लिए मैं 2 गिलास पानी रख रही हूँ। और इसको भी मैं बॉयल होने रखती हूँ जब तक ये थोड़ा गर्म होगा। ये मेरी चटनी भी बन जाएगी। अब मैं इधर चटनी पे ध्यान देती हूँ। ये देखिए इस तरह से हमें चटनी बनानी है। अब ये काफ़ी कड़वी भी लगेगी, बड़े लोग तो ऐसे खा लेंगे लेकिन बच्चे नहीं खाएंगे। तो इस तरह से अब इसमें मैं थोड़ा गुड़ ऐड कर दूँगी। चीनी मत डालना, गुड़ डालना। गुड़ थोड़ा सा गर्म होता है। और नहीं तो आप इसकी चटनी बनाइए, फिर गैस बंद करके इसमें 1 से 2 चम्मच शहद मिला के रख सकते हैं। फिर वो आप बच्चों को या बड़ों को किसी को भी दीजिए। इस तरह से हमें भून लेना है। ये भूनने से क्या होता है, ये चटनी हमारी जल्दी ख़राब नहीं होती है। नहीं तो इसमें बहुत जल्दी फंगस आ जाता है अगर आप इसको भूनेंगे नहीं। ये जगह हमारा गुड़ हो गया और ये लगभग चटनी बनकर रेडी हो गई है। ये देखिए अब मुझे इसमें ज़्यादा टाइम नहीं देना है। कुछ अदरक के टुकड़े हैं तो बड़े लोगों को थोड़ा सा निकाल देंगे और नहीं तो वो खा भी सकते हैं। ये चटनी बनकर रेडी हो गई। बस आप देखिए लाइव है, ज़्यादा देर नहीं लगी, आपके सामने है। इसका पानी भी सूख गया और ये चटनी भी रेडी हो गई। अब मैं इसमें काढ़े की व्यवस्था करती हूँ। इसको हटा देती हूँ और ये काढ़े का पानी मैंने बॉयल होने रखा है। इसी में अब मैं ये जार में जो मिश्रण बचा था 1 से 2 चम्मच पहले वो डाल दूँगी। ये डाल दिया और इसको थोड़ा सा धो के भी डाल देती हूँ आधे गिलास तक में। ये देखिए मैंने धो के डाल दिया, इसे मिक्स कर दिया। ये तुलसी पत्ती होने से बहुत ही ज़्यादा फायदा करता है। ये देखिए अब ये हमारा हो गया 2.5 गिलास तक पानी। और ये छिलके थे वो भी इसी में ऐड कर देती हूँ क्योंकि ये भी अपना फ्लेवर छोड़ देंगे। इसको बनाने में भी ज़्यादा टाइम तो लगेगा थोड़ा, लेकिन ये काफ़ी कारगर रहता है। चटनी से ज़्यादा काढ़ा फायदा करता है। आप दोनों तरह से ले सकते हैं। और सॉरी दोस्तों, आज थोड़ा डिस्टर्ब बहुत हुआ है तो मैं अगली बार ध्यान रखूँगी कि मेरा ट्राइपॉड ना गिर ऐसा लूज हो जाए। और इसको मैं बॉयल होने दूँगी। काढ़ा बनाने के लिए हमें जब तक ये आधा ना रह जाए तब तक इसको बॉयल करना होता है। और इसमें मैं हल्दी पहले ही डाल चुकी थी। इसमें नमक, हल्दी, काली मिर्च सभी एक साथ पीसी थी। जब ये बॉयल हो जाएगा तब इसमें लास्ट में इसमें भी थोड़ा सा गुड़ ऐड कर दूँगी। और आप सर्दी में गुड़ का ही ज़्यादा यूज कीजिए, हो सके तो आप पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे चैट बॉक्स नहीं दिख रहा है। तो अभी ये बॉयल होने में टाइम लेगा, तब तक हम आपस में बात भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये आप देख कर ज़रूर बताना। प्लस आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना, क्योंकि काढ़ा बनने में टाइम लगेगा। चटनी बन गई है। आप इसको चटनी को सुबह और शाम को ज़रूर खाइए। तो आपकी चटनी से आपकी सर्दी खांसी आराम से ठीक हो जाएगी, कफ भी निकल जाएगा। तो मेरे बेटे को हुआ है तो मैंने बनाना पड़ रहा है, इसलिए मैं बना रही हूँ। अभी मुझे इसकी सेटिंग नहीं समझ में आ रही, बहुत दिन के बाद मैं आई हूँ, इस वजह से